तो गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2,70,000 के एकदम जबरदस्त पीसी बिल्ड के बारे में। जो इसने प्रोसेसर यूज किया है i9 3900 के प्रोसेसर यूज किया है। तो जो इसमें हमने मदरबोर्ड यूज किया है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला Z790 UD AX मदरबोर्ड यूज किया है, जो कि DDR5 मदरबोर्ड है। और इसमें हमने जो ग्राफिक कार्ड यूज किया भाई इनो 3D की तरफ से आने वाला 4080 ग्राफिक कार्ड यूज किया है। जो इसमें हमने रैम यूज की है वो DDR5 16x232 GB रैम यूज की है। और नेक्स्ट्रॉन की तरफ से आने वाली 500 GB NVMe इसमें हमने लगाई है। और इसमें हम बात करें अगर पावर सप्लाई की, तो पावर सप्लाई इसमें हमने एनटेक की तरफ से आने वाले 1000 वोल्ट पावर सप्लाई यूज किया है। और लिक्विड कूलर इसमें हमने यूज किया है कोशियर की तरफ से आने वाला H150 RGB लिक्विड कूलर। तो इस पूरे पीसी बिल्ड की कॉस्ट 1,70,000 आई है। अगर आपको बिल्ड कराना है तो स्क्रीन पर नंबर दिख रहे हैं,